साथियों, हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। 21-16 टायर जो है स्मॉल का जाएगा। ब्लैक कलर है रिम। टायर साइज 21.5 L 16.1 अलायंस कंपनी का टायर है। बहुत चौड़े टायर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अलायंस कंपनी का टायर है, ब्लैक पेंट हुआ, 710 नंबर रेडियल टायर। स्मॉल का टायर जाएगा ये। ग्रैंड टायर सर्विस की दुकान में सभी कंपनी का टायर मिलते हैं। आप सभी आने का प्रयास करें, सस्ते दामों में टायर मिलेंगे। ग्यारह 16 टी गुड्डी अलायंस कंपनी का टायर। आप सभी को हम 750 नंबर टायर दिखाएंगे। फुल साइज ओकी गुड्डी में आते हैं। 750, 60, 30 अलायंस कंपनी का ओकी गुड्डी। ब्लॉकर बहुत दूर जाएगा टायर। 21-16 टी गुड्डी टायर हो गया तैयार। जा रहे हैं हॉलैंड में कसना। ट्रैक्टर फ्रंट टायर 11-16 न्यू हॉलैंड का है। रिम चौड़ा करवाया गया। अभी हम दुकान के बैक साइड था। अलायंस 11-16 ग्रैंड टायर सर्विस।